बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आप इस वक्त देख रहे हैं अपना थ्रोची व्लॉग यूट्यूब चैनल। तो एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर। आज मैं अपने गाँव थ्रोची में खड़ा हूँ। तो बारिश हो रही थी तो मैंने सोचा कि चलो छोटा सा व्लॉग बना दें। तो आपको व्यू दिखाते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही प्यारा व्यू है जो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। और आप ये वीडियो पूरी देखिए ताकि आपको ये जो है ना व्यू पसंद आए। तो इस फीडबैक में मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आप कोई ऐसी जगह देखना चाहते हैं जो कश्मीर में है वो हमें कमेंट्स में बताएं, हमें फीडबैक ज़रूर दें ताकि हम आपको वो जगह दिखा सकें। और हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि वो आपको जगह दिखा सके। तो नाज़रीन, अभी हम आपको व्यू दिखाते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत व्यू है जो कि आपने देखा। तो बारिश की भी ज़रूरत थी क्योंकि जो फसलें हमने बोई होती हैं वो करने को उनके लिए बारिश बहुत ज़रूरी थी। तो अभी इस मौसम की पेश नज़र और इस मौसम में मुझे एक शेर याद आ गया जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ और यकीनन आपको ये भी पसंद आएगा। दोस्तों, इस ज़माने को क्या हो गया, दोस्तों इस ज़माने को क्या हो गया, जिसको चाहा वही बेवफा हो गया, जिसको चाहा वही बेवफा हो गया। आप ही ने बनाई ये हालत मेरी, आप ही ने बनाई ये हालत मेरी। आप ही पूछते हैं कि क्या हो गया, आप ही पूछते हैं कि क्या हो गया। दोस्तों, इस ज़माने को क्या हो गया। आप गैरों से नज़रें मिलाते रहिए, आप गैरों से नज़रें मिलाते रहे, एक नज़र हमने देखा तो क्या हो गया। तो व्यूअर्स, आपने शेर भी सुना। बस इस मौसम में मुझे ये शेर याद आ गया था। तो आपको यकीनन हमारी वीडियो पसंद आई होगी। बहुत प्यारा व्यू है, हवा भी चल रही है। तो ऐसी और नई वीडियो देखने के लिए ऐसे हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों से शेयर करें। तो अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। आपका मेज़बान